दोस्तों, ये लड़का सेब के बाग में जाता है। वहां जाकर यह गलती से एक सड़ा हुआ सेब खा लेता है, जिसकी वजह से इस लड़के के मुंह में खतरनाक इन्फेक्शन हो जाता है। उसके बाद लड़का तुरंत डॉक्टर के पास जाता है। अब डॉक्टर इसका इलाज कैसे करते हैं, आइए 3D एनिमेशन वीडियो के द्वारा समझते हैं। लेकिन उससे पहले, अगर आप एक जीनियस है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और अगर आप एक गधे हैं तो रहने दो। सबसे पहले डॉक्टर एक मशीन लेकर दांतों की सफाई कर देते हैं और गंदा पानी बाहर निकाल देते हैं, और एक मशीन लेकर खराब दांत की घिसाई कर देते हैं और कीड़ों को बाहर निकाल देते हैं, और मशीन से घिसाई करके दांत के अंदर मसाला भर देते हैं। फिर कुछ समय बाद लड़का ठीक हो जाता है।